हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो मैं आज लाया एक नया प्रोजेक्ट स्क्रैच से। तो मैंने बनाया एक शॉर्ट स्टोरी, जिसे आप देख ही सकते हैं। यहाँ पर मेरा कर्सर है, वहाँ पर एक आपको बैकग्राउंड दिख रहा है और कुछ लोग दिख रहा है। तो वो है इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर्स। और ये ऐसी नॉर्मल स्टोरी नहीं है, इसमें मैंने ऐड करे साउंड इफेक्ट्स। हाँ जी, मैं इसमें ऐड करे साउंड इफेक्ट्स। अगर आपको स्क्रैच के बारे में जानना है तो मेरी आप बाकी की स्क्रैच वीडियोस देख सकते हो, लेकिन मैं आपको इसमें भी आपको बता देता हूँ कि स्क्रैच होता क्या है। जैसे स्क्रैच एक प्रोग्राम होता है जिसको आपको डाउनलोड करना होगा। फिर मैंने तो ये बनाया स्क्रैच 3। स्क्रैच के अलग अलग वो आते हैं, क्या कहते हैं, क्या बोल सकते हो आप, उसके बहुत सारे वो आते हैं जैसे एप्स अलग अलग। जैसे ये स्क्रैच 3 है, स्क्रैच जूनियर आता है, और भी बहुत सारे स्क्रैच आते हैं। तो ये स्क्रैच 3 है। जैसे आप इधर देख सकते हो, ये इसका टाइटल बार है, इधर लिखा है स्क्रैच। और ये जो आपको अर्थ सी बन रखी है, अगर आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आ चुकी है लैंग्वेज। आप कोई सी भी लैंग्वेज चूज कर सकते हो अपने हिसाब से। इसमें जब ये गलती से फ्रांसिस चूज कर लिया, मुझे वापस इंग्लिश करनी होगी। तो मैं ई पर जाऊंगा क्योंकि ई पर है इंग्लिश। ये इंग्लिश, अब मैं इंग्लिश चूज कर ली, अब ये इंग्लिश आ गया। और यहाँ पर आप देख सकते हो इधर फाइल है, न्यू मतलब एक नया पेज खुल के आ जाएगा। लोड टू योर कंप्यूटर, आपके कंप्यूटर में लोड हो जाएगा। सेव टू योर कंप्यूटर, आप सेव कर सकते हो। और यहाँ पर आप ट्यूटोरियल सा लिखा देख सकते हो। उसमें मैंने क्लिक करा तो आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारी एक स्क्रीन खुल के आ गई है, उसमें बहुत सारी चीजें। अगर मुझे इसमें कुछ बनाना है और मुझे वो नहीं आता इसमें से ही वो, जैसे मुझे इनके चेंज करना आता साइज, तो मैं इस पर क्लिक करूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो स्क्रीन आ गई है, उसमें लिखा है श्रिंक क्लोज, और यहाँ पर एक फॉरवर्ड का ऐसा बन जाएगा। उसके लिए आपको यहाँ घूमना है, इसको ऐसा चूज करना है और ऐसा बैकड्रॉप डालना है, और फिर आप और भी बन जाएगा पूरा। मैंने क्लोज वाले बटन पर करा तो वो क्लोज हो गया, ठीक है। और यहाँ पर आप ऐसे देख सकते हो, यहाँ पर एक शेप बन रखी है और यहाँ पर एक फ्लैग है। फ्लैग है, इसका मतलब है जो ग्रीन फ्लैग है उसका मतलब वो है, और ये जो रेड शेप है उसका मतलब स्टॉप। आप यहाँ पर ये जो देख सकते हो, जहाँ पर अभी मेरा कर्सर है, जैसे आप स्क्रीन मतलब वो है, इधर एक ऐसा बटन, अगर आप उसको दबाओगे तो फुल स्क्रीन खुल के आ जाएगी। और यहाँ पर भी है ऐसा, ठीक है, पूरी फुल स्क्रीन आ जाएगी। कोड्स नहीं दिखेंगे मेरे, बस पूरी ये जो मैंने बना रखा है वो दिखेगा। और मैंने इधर जैसे अभी बंद कर लिया, ओके। और यहाँ पर लिखा हुआ है बैकड्रॉप से, बैकड्रॉप से ये चूज अ बैकड्रॉप वाला ऑप्शन है, और ये चूज अ स्प्राइट। जैसे मैं इस पर चूज अ स्प्राइट पर एक स्क्रीन खुल के आ गया, और यहाँ पर बहुत सारे स्प्राइट्स है। स्प्राइट मतलब जो कैरेक्टर जो आपकी स्टेज पर काम करेंगे। बैकग्राउंड स्टेज ये वाला एरिया जहाँ पर जैसे ये दो मैंने कैरेक्टर्स ऐड कर रखे हैं, ओके। यहाँ पर नीचे सारे कैरेक्टर्स है जो भी हैं, उनको आप डस्टबिन में ले जाना चाहते हो, मतलब इसका अभी इस कैरेक्टर को नहीं यूज करना है। इधर भी है ऐसा, विजार्ड एल्फ और एप्पल यूज करा है। और मैं बैकग्राउंड पर क्लिक करूंगा, वैसे एक स्क्रीन खुल के आ गई है जैसे अभी आई थी, तो वो पूरा बैकग्राउंड दिखा रही है। और यहाँ पर है, यहाँ पर ऐसा आप देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ मोशन, लुक, साउंड, इवेंट्स, कंट्रोल, सेंसिंग, ऑपरेटर्स, वेरिएबल्स, माय ब्लॉक्स, ये सारे हैं। जैसे इधर फिर बहुत सारे ब्लॉक्स रहेंगे, साउंड ब्लॉक्स, इवेंट ब्लॉक, कंट्रोल ब्लॉक, सेंसिंग ब्लॉक, ऑपरेटर्स, वेरिएबल्स, माय ब्लॉक्स। इसमें आप अपने भी ब्लॉक्स क्रिएट कर सकते हो। अभी मुझे आता तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर ऐसे लिखा हुआ है, क्लिक करा, इधर ऐसे ऐसे आ चुका है, आप ऐसे अपना ब्लॉग बना सकते हो। अब बात आती है मैंने बनाया क्या है। तो मैंने बनाया ये एक स्टोरी, जैसे मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दी थी। तो ये विजार्ड का वो है कोड।
कोड पेन क्लिक स्टार्ट टेक्नो साउंड। हाँ मैंने आपको बताया कि इसमें साउंड भी ऐड करेंगे, वो टेक्नो साउंड है। इधर सबसे नीचे भी लगी है और सबसे ऊपर भी लगी है। एफ में भी सेम है, ऐसे ही है टेक्नो वॉइस है, और एप्पल में भी ऐसे ही टेक्नो वॉइस है, और अलग अलग इसके कोड्स हैं। तो मैं अभी आपको अपनी स्टोरी दिखाता हूँ फुल स्क्रीन में खोलकर। मैंने फुल स्क्रीन खोल ली। अब मैं ये ग्रीन फ्लैग ऑन करूंगा। देखो अभी वॉइस आ रही है। अब वॉइस रुक गई। अब देख सकते हो अब स्क्रीन पर क्या क्या हो रहा है। देखा आपने अभी इसने मैजिक करा विजार्ड ने, और अभी एप्पल आया फिर गायब हो गया, फिर अभी एप्पल आया फिर आया एप्पल। और जैसे इसने अभी बोला वाओ, और इसने बोला थैंक्स, और दोबारा टेक्नो वॉइस स्टार्ट हो गई। अभी मैं इसको स्टॉप कर दूंगा। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय बाय।